वालेकुम जी। मैं आपको अपने चैनल ट्रीज फार्मिंग इन पाकिस्तान में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, ये एक फाख्ता का घोंसला है। यहाँ पे इसने 2 अंडे दिए हैं। तो पहले इसका घोंसला यहाँ पर था, यहाँ पर वो 4 दफ़ा अंडे दे चुकी है। तो ये ख़राब हो गया, तो अब उसने वहाँ पर घोंसला बनाया है। ठीक है जी, ये देख लें। तो ये इस सीज़न में 5 दफ़ा अंडे दे चुकी है। 2-2 करके इसने 5 दफ़ा अंडे दिए हैं। तो आमतौर यही था कि बस ये जानवर एक दफ़ा अंडे देता है फाख्ता, लेकिन ऐसा नहीं है। ये 5 दफ़ा साल में अंडे दे चुकी है। हो सकता है 1-2 दफ़ा और दे दे। तो आप मेरे चैनल ट्रीज फार्मिंग पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें। तो और मैं फाख्ता और दूसरे परिंदों के अलावा दरख्तों के बारे में मालूमात हासिल करें। तो फाख्ता ऐसा जानवर है जो कि बहुत शरीफ है और वीरान जगहों पर या दरख्तों पर घोंसला बनाता है। तो जैसे इसने यहाँ पर बनाया हुआ देख लें, ये मैंने खुद ही रखे थे 2 डंडे, जिस पर उसने यहाँ घोंसला बना लिया है। तो धूप से भी बचे हुए हैं और उसकी नस्ल भी आगे बढ़ रही है। तो इस तरह के वीरान प्लाट जो है वो आप लेकर वहाँ पर कोई तमीरात करेंगे, दरख्त लगा दें, तो आपको फ़ायदा भी मिलेगा और जानवर घोंसला भी बनाएंगे तो स्वाद भी मिलेगा।